अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हज़रत नूह की कौम के बारे में। हज़रत आदम के कई नस्लों बाद दुनिया में लोग आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह को भूलने लगे थे। शुरू में लोग सिर्फ अल्लाह की इबादत करते थे, मगर वक्त गुजरने के साथ शैतान ने उन्हें गुमराह करना शुरू कर दिया। कुछ नेक लोग दुनिया से चले गए तो लोगों ने उनकी याद में मुजस्समे बना लिए। बाद में उन्हीं मुजस्समों को सजदे किए जाने लगे और यूं बुत परस्ती शुरू हो गई। लोग विद, सवा, यगूस, यऊक और नसर नामी बुतों की इबादत करने लगे। जुल्म, गुनाह और नाफरमानी आम हो गई। ऐसे वक्त में अल्लाह ताला ने अपनी मखलूक की हिदायत के लिए एक अजीम नबी हज़रत नूह को भेजा। हज़रत नूह निहायत नर्म दिल, साबिर और अल्लाह से महब्बत करने वाले इंसान थे। अल्लाह ताला ने उन्हें हुक्म दिया कि अपनी कौम को समझाओ कि सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करें और गुनाहों से बाज आ जाएं। हज़रत नूह दिन रात अपनी कौम को नसीहत करते, कभी नरमी से समझाते, कभी तन्हाई में बात करते, कभी मजमा में तबलीग करते। वो फरमाते, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। अगर तुम तौबा करोगे तो अल्लाह तुम पर बारिश बरसाएगा, तुम्हें माल और औलाद देगा और बागात अता करेगा। मगर उनकी कौम गुरूर में डूबी हुई थी। वो हज़रत नूह का मजाक उड़ाते, उनकी बात सुनने से इनकार करते और अपने कानों में उंगलियां डाल लेते ताकि हक की आवाज़ न सुन सकें। हज़रत नूह ने सिर्फ चंद दिन या चंद साल नहीं बल्कि तकरीबन 950 साल तक अपनी कौम को अल्लाह की तरफ बुलाया। इतना लंबा अरसा तबलीग करने के बावजूद बहुत कम लोग ईमान लाए। यहां तक कि उनकी अपनी बीवी और एक बेटा भी ईमान न लाए। कौम के सरदार कहते, ये तो तुम्हारी तरह एक इंसान है, हम उसे क्यों माने। वो गरीब ईमान वालों का मजाक उड़ाते और हज़रत नूह को झूठा कहते। मगर हज़रत नूह सब्र करते रहे। आखिरकार एक वक्त ऐसा आया जब अल्लाह ताला ने हज़रत नूह को वही फरमाई कि अब तुम्हारी कौम में जितने लोग ईमान लाने वाले थे, ला चुके। अब बाकी लोग अपने जुल्म और कुफ्र की वजह से अजाब के मुस्तहिक हो चुके हैं। तब हज़रत नूह ने दुआ की, ए मेरे रब, ज़मीन पर काफिरों में से किसी को न छोड़, क्योंकि अगर ये बाकी रहे तो तेरे बंदों को गुमराह करेंगे। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल फरमाई और हुक्म दिया कि एक बहुत बड़ी कश्ती तैयार करो। हज़रत नूह ने अल्लाह के हुक्म से एक मैदान में कश्ती बनाना शुरू कर दी। लोग हैरान होते कि जहां दूर दूर तक पानी नहीं, वहां कश्ती क्यों बनाई जा रही है। कौम के लोग वहां से गुजरते और हंसते हुए कहते, नूह पागल हो गए हैं, रेत पर कश्ती चलाएंगे। मगर हज़रत नूह खामोशी से अपना काम करते रहे, क्योंकि उन्हें अपने रब के वादे पर यकीन था। काफी अरसे बाद कश्ती तैयार हो गई। फिर अल्लाह ताला का हुक्म आया कि हर जानवर का एक एक जोड़ा कश्ती में सवार कर लो और ईमान वालों को भी अपने साथ ले लो। इसी दौरान आसमान पर सिया बादल छा गए, जमीन से पानी उबलना शुरू हो गया और जोरदार बारिश बरसने लगी। चंद ही लम्हों में हर तरफ पानी ही पानी हो गया। नदी नाले समंदर बन गए और समंदर पहाड़ों जैसी लहरें उठाने लगे। हज़रत नूह कश्ती में सवार हो गए और ईमान वाले भी उनके साथ थे। इसी दौरान हज़रत नूह ने अपने एक बेटे को देखा जो अभी तक ईमान नहीं लाया था। उन्होंने मोहब्बत से आवाज़ दी, बेटे, हमारे साथ कश्ती में आ जाओ और काफिरों के साथ ना रहूं। मगर उसने गुरूर से जवाब दिया, मैं किसी ऊंचे पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा, वो मुझे बचा लेगा। हज़रत नूह ने फरमाया, आज अल्लाह के अजाब से कोई नहीं बच सकता सिवाय इसके जिस पर अल्लाह रहम फरमाए। इतने में एक बड़ी मौज आई और उनके बेटे को अपने साथ बहा ले गई। हज़रत नूह का दिल गम से भर गया, मगर अल्लाह का फैसला पूरा हो चुका था। तूफान इतना शदीद था कि बड़े बड़े पहाड़ भी पानी में छप गए। कश्ती लहरों के दरमियान चलती रही और हज़रत नूह अल्लाह को याद करते रहे। कई दिनों के बाद अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि बारिश रुक जाए। आसमान साफ होने लगा, जमीन ने पानी जज्ब करना शुरू कर दिया और कश्ती पहाड़ पर ठहर गई। फिर हज़रत नूह और ईमान वाले कश्ती से बाहर आए। उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि इसने उन्हें जालिम कौम से निजात दी। हज़रत नूह की कौम का यह वाक़या हमें यह सिखाता है कि अल्लाह ताला अपने नबियों को कभी तन्हा नहीं छोड़ता।
जो लोग गुरूर और नाफरमानी में हक को ठुकरा देते हैं आखिरकार नुकसान उन्हीं का होता है। ये वाक़या सब्र, ईमान और अल्लाह पर भरोसे का अजीम सबक है। हज़रत नूह ने 950 साल तक सब्र किया, लोगों को समझाया, मगर कभी हिम्मत नहीं हारी। यही वजह है कि आज भी उनका नाम इज्जत और अज़मत से लिया जाता है।